तो वेलकम बच्चों। लास्ट लेक्चर में आप लोगों ने देखा कि कैसे टाइप्स ऑफ सपोर्ट हम लोगों ने बीम में समझा। अब हम स्टार्ट करेंगे टाइप्स ऑफ लोड से, ठीक है ना। ये लेक्चर कंटिन्यूएशन में ही देखिएगा, तभी इसको समझने का मजा है। अगर आपको सपोर्ट में कुछ भी प्रॉब्लम लगेगी तो प्लीज़ वो कन्फ्यूज़न को दूर करिएगा, उसके बाद ही आगे बढ़िएगा, ठीक है ना। तो वो कन्फ्यूज़न आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको नंबर उसमें आपके कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, और बाकी आप कमेंट लिख के भी आप ईजिली, वो वैसे तो कमेंट से ही ईजिली आप, मैं कमेंट पढ़ता ही हूँ, आप कमेंट में ईजिली वो क्वेरीज को दे सकते हैं, क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। तो अब ये सपोर्ट अभी फिलहाल मान लेते हैं कि आप लोगों को टाइप्स ऑफ सपोर्ट्स क्लियर है, उसमें उसके हिसाब से टाइप्स ऑफ बीम क्लियर है। तो अब हम दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट पढ़ने वाले हैं, टाइप्स ऑफ लोड। समझ रहे ना, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था टाइप्स ऑफ सपोर्ट एंड टाइप्स ऑफ लोड पढ़ना जरूरी है, तभी आप एसएफडी बीएमडी को समझ पाएंगे। तो अब हम बात कर रहे हैं टाइप्स ऑफ सपोर्ट की। तो देखिए टाइप्स ऑफ लोड की। तो टाइप्स ऑफ लोड की जब बात आती है तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं द फर्स्ट लोड, दैट इज कॉल्ड कंसंट्रेटेड लोड। देखिए अब कंसंट्रेटेड लोड कौन से लोड होते हैं? कंसंट्रेटेड लोड वो लोड होते हैं जो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे लगते हैं, मतलब किसी पॉइंट पे कंसंट्रेट करते हैं। तो मतलब कोई भी बीम है, उसके जब किसी भी एक पॉइंट पे कोई लोड लगेगा तो वो कहलाएगा कंसंट्रेटेड लोड, ठीक है ना। तो इस पे को मैं दो पार्ट में समझ लेता हूं कि कंसंट्रेटेड लोड कौन से होते हैं। एक कहलाता है कंसंट्रेटेड पॉइंट लोड और एक कहलाता है कंसंट्रेटेड मोमेंट, ठीक है ना। कंसंट्रेटेड पॉइंट लोड और कंसंट्रेटेड मोमेंट। तो बस सिंपल है, किसी बीम में किसी एक पॉइंट पे लगने वाला लोड इज कॉल्ड कंसंट्रेटेड पॉइंट लोड, और किसी भी बीम में किसी एक पॉइंट पे लगने वाला मोमेंट। अब देखो मोमेंट को हमेशा डायरेक्शन कैसे बनाएंगे? मोमेंट या तो क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो जिस पॉइंट पे लग रहा है उसके आसपास घुमाएंगे हम लोग क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। ये तो मैंने क्या बोला, m का मोमेंट लग रहा है क्लॉकवाइज इस पॉइंट के अबाउट, ठीक है ना। कभी भी उस पॉइंट पे नहीं बनाना है, ऐसा बना भी लेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इसको इजी होता है समझना कि इस पॉइंट पे एक मोमेंट लग रहा है m का। तो यहां पे सिंपल समझिए, कंसंट्रेटेड पॉइंट लोड और कंसंट्रेटेड मोमेंट ये दोनों ही कंसंट्रेटेड लोड्स में आते हैं। तो ये सबसे पहली कैटेगरी है। क्यों पहली कैटेगरी है? क्योंकि हम आगे कोई भी कैटेगरी पढ़ेंगे तो समझ लीजिए हमें उनको सॉल्व करके इसी कैटेगरी में लाना है। मतलब मैं कोई डिस्ट्रीब्यूटेड लोड पढ़ूंगा, मैं कोई ब्रैकेट्स पढ़ूंगा, मैं कोई भी कपल पढ़ूंगा, मुझे आखिरी में उनको कन्वर्ट करके इसी फॉर्म में लाना है कि वो एक कंसंट्रेटेड पॉइंट लोड दिखाई दे और कंसंट्रेटेड मोमेंट दिखाई दे। जब वो इस फॉर्म में आ जाएंगे तभी मैं उनको सॉल्व कर पाऊंगा। तो सबसे पहला यहां पे मैंने टाइप क्या बताया? कंसंट्रेटेड लोड्स। नाउ सेकेंड टाइप पे आते हैं। द सेकेंड टाइप इज कॉल्ड कपल। तो सेकंड टाइप यहां पे कहलाता है कपल। अब देखिए कपल किसे बोलते हैं, और ऑब्वियसली बात है कपल होगा, कपल की जहां बात आएगी तो दो ही लोगों की बातें होंगी कपल। तो कपल कभी ऐसे को तो नहीं बोला जाएगा जो दो एक जैसे हो, है ना। कौन से? अपोजिट होने चाहिए एक दूसरे के, ठीक है ना। तो कपल इज ऑलवेज एक दूसरे के अपोजिट, लेकिन होने तो बराबर चाहिए ना भाई। कोई बहुत बुजुर्ग, चलो छोड़ो इधर उधर की बातें नहीं करते, नहीं तो आप टॉपिक से भटक जाएंगे, ठीक है ना। हम सिंपल बात करते हैं, मतलब कोई अलग अलग एक जैसे तो हो। तो यहाँ पे कपल हम सिंपल बात कर रहे हैं कि कोई भी मान लीजिए बीम है, उसमें ये कोई प्लेट लगी हुई है और इस प्लेट पे एक फोर्स ऐसे और एक फोर्स अगर ऐसे लग रहा है, ठीक है ना, बराबर फोर्स लेकिन एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में। तो बराबर फोर्स है, इक्वल फोर्स एंड अपोजिट इन डायरेक्शन, और दोनों के ही बीच में कुछ डिस्टेंस की दूरी होनी चाहिए। तो जब ऐसा कोई फोर्स लगे, मानो x की दूरी है दोनों के बीच में, जब इस तरह से कोई फोर्स लगेगा तो इस पॉइंट पे होगा क्या? अब देख रहे हैं आप, मान लीजिए ये कोई प्लेट है इस पॉइंट पे, और मैं इस प्लेट को W से इधर खींच रहा हूं और W से इधर, तो क्या होगा? ये प्लेट घूम जाएगी। इस प्लेट के घूमने की वजह से क्या होगा? इस कपल पे, यहाँ पे एक कपल जनरेट होगा, मतलब एक मोमेंट लगेगा, और वो मोमेंट क्या होगा? देखो मेरा पेन कहाँ घूम रहा है, ये घूम रहा है एंटी क्लॉकवाइज। तो ये मोमेंट इस प्लेट को एंटी क्लॉकवाइज घुमा देगा। तो जिसके वजह से हम इसको, मैंने क्या बोला था, हम कुछ भी लेंगे हमें उसे कंसंट्रेटेड पॉइंट और कंसंट्रेटेड मोमेंट में कन्वर्ट करना है। तो समझ लीजिए एक कपल
इस तरह से कपल लगाने पे एक मोमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा और वो मोमेंट क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज, और वैल्यू क्या होगा, W इंटू दोनों के बीच की दूरी, दैट इज W इंटू एक्स। तो इस तरह से हम लोग एक कपल को कंसंट्रेटेड मोमेंट में कन्वर्ट कर लेते हैं। समझ गए आप लोग? तो ये होता है एक कपल। नाउ थर्ड टाइप पे हम आते हैं, हाउ टू सॉल्व ब्रैकेट्स। देखिए अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ब्रैकेट्स को कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है ना। देखिए ब्रैकेट्स पहले होता क्या है, ब्रैकेट्स होता है जैसे कोई भी बीम है आपकी, उस बीम में आपने कोई एक्स्ट्रा पार्ट लगा के, लोड आप उस बीम पे ना लगा के उस एक्स्ट्रा पार्ट पे लगा रहे हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं कि मान लीजिए यहां पे मैंने कोई प्लेट वेल्ड कर दी, ठीक है ना, यहां पे मैंने कोई प्लेट वेल्ड कर दी, जो प्लेट कुछ इस तरह से है, कुछ ऐसे, इस तरह की प्लेट वेल्ड कर दी एक बीम में। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, लोड इस बीम में ना लगा के मैं इस प्लेट पे ऐसे लगा दूं, इस पॉइंट पे एक लोड लगा दूं P। समझ रहे हैं? तो जब इस तरह का कोई केस होगा तो बीम के इस पॉइंट पे क्या फर्क पड़ेगा इस ब्रैकेट का, आइए देखते हैं। तो अगर मैं इसका 2D डायग्राम बनाऊं सामने से तो ये ऐसे ही दिखाई देगा, ये प्लेट जो पॉइंट है वो ऐसे, और ये प्लेट जो है वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। देख रहे हैं आप सामने 2D डायग्राम में, इधर से देखेंगे तो ये व्यू आएगा, और ये P लोड कुछ इस तरह से होगा, ठीक है ना। मान लीजिए ये डिस्टेंस जो है y है और ये डिस्टेंस x है, और ये पॉइंट है मेरा कोई A। तो अब देखिए अगर कोई ब्रैकेट लग रहा है तो बहुत ईजी तरीका है ब्रैकेट्स को सॉल्व करने का, कि आप इसे इंडिविजुअली देखें सिंपल, कि जो भी मैं लोड लगाऊंगा वो लोड भाई जुड़ा तो ये इसी पॉइंट से है, तो वो लोड कहाँ फील होगा, यहाँ A पॉइंट पे फील होगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, बहुत इजी तरीका, A जो पॉइंट यहाँ पे है A, आपको सीधा सीधा ये P जो है वो उठा के इस A पॉइंट पे लगा देना है पहले, तो सीधा सीधा ऐसे। तो जो भी ये P है वो डायरेक्ट इस A पॉइंट पे लग जाएगा, सीधा सीधा लोड। और इस P के वजह से देखो इस पॉइंट के अबाउट अगर आप मोमेंट देखें तो फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, कौन सा परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये x। तो इस A पॉइंट से अगर मैं देखूं ये P के वजह से क्या हो रहा है, P इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस x, एक मोमेंट लग रहा है P इंटू एक्स का, है ना। ये प्लेट आपका ऐसे है, तो प्लेट के वजह से P इंटू एक्स का मोमेंट लग रहा है। ये प्लेट को देखो कैसे कहां घुमा रहा है, प्लेट को क्लॉकवाइज। तो यहां पे P इंटू एक्स का एक मोमेंट भी आएगा क्लॉकवाइज। समझ रहे? बस अब क्या हुआ, एक ब्रैकेट सॉल्व हो गया और एक कंसंट्रेटेड मोमेंट और कंसंट्रेटेड लोड में कन्वर्ट हो गया। बस अभी हम इसे सॉल्व कर सकते हैं आगे। समझ रहे? मैंने क्या बोला, सबको इसी फॉर्म में लाना है। तो इस तरह से कोई भी ब्रैकेट्स आप सॉल्व कर सकते हो। मैं एक एग्जांपल और लेता हूं ब्रैकेट का। तो मान लीजिए ये ब्रैकेट है मेरा अगला, ये A पॉइंट है और ये है मान लीजिए 2 और ये है मेरा 3, ठीक है ना। और मैं फोर्थ लगा रहा हूं सामने से, कुछ भी ले लो आप, ऐसे P सामने से फोर्थ लगा रहा हूं। तो क्या होगा, ये कन्वर्ट, देखो ये A पॉइंट होगा। तो मैंने आपको क्या बोला, सबसे पहले तो जो लग रहा है, जो फोर्थ लग रहा है उसको सीधा लगा दें। भाई P हॉरिजॉन्टल लग रहा है तो P को हॉरिजॉन्टल सीधा लगा दे A पे, ठीक है ना। अब देखो, अब P के वजह से क्या मूवमेंट आएगा इस पॉइंट पे, इस पॉइंट से मूवमेंट लो, P इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस 2, P इंटू 2 का मूवमेंट। और ये किधर बेंड कर रहा है, देखो सिंपल, देखो ये अगर 2 है तो ये फोर्थ लग रहा है ऐसे, P इंटू 2, और किधर कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। देख रहे हैं आप, एंटी क्लॉकवाइज। तो सिंपल P इंटू 2, तो P 2P का एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट, P इंटू 2 सिंपली। तो इस तरह से हम लोग सॉल्व करेंगे ब्रैकेट्स, बहुत इजी है। चलिए नाउ फोर्थ कैटेगरी, जो सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी है वो आती है यहां पे, दैट इज डिस्ट्रीब्यूटेड लोड्स। तो फोर्थ कैटेगरी आती है डिस्ट्रीब्यूटेड लोड्स की। अब देखिए इसको ध्यान समझिएगा, सबको कंफ्यूजन सिर्फ यहां होता है। अब देखिए डिस्ट्रीब्यूटेड लोड्स हमारे पास दो तरह के हैं। एक पहला दैट इज कॉल्ड यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड्स, जिसको हम प्यार से UDL भी कहते हैं, ठीक है ना। तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड क्या है, सिंपल, कि आपकी कोई बीम में जो लोड है वो बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो,
ठीक है ना, बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो रखा हो, मतलब अगर 10 न्यूटन का कोई लोड है तो 10 न्यूटन का ही लोड पूरे में लग रहा हो। देखिए डिस्ट्रीब्यूटेड लोड का मतलब समझिए आप, जैसे मैंने अभी पॉइंट लोड बताया था, आपको क्या बताया था कि पॉइंट लोड मतलब ये कोई बीम है, इस बीम पे देखो एग्जांपल देता हूं मैं आपको, ये मान लीजिए कोई बीम है, ठीक है, ये बीम है, इस पॉइंट बीम के मैंने किसी पॉइंट पे ये लोड लगा दिया, तो अब ये लोड कैसा है, उसका पॉइंट लोड है ना, किसी पॉइंट पे ये लोड मैंने लगा दिया, तो ये लोड इस बीम के लिए कैसा है, पॉइंट लोड है ना। ऐसे अगर मैं 2-3 भी लगा दूंगा तो वो क्या कहलाएंगे, पॉइंट लोड कहलाएंगे। लेकिन अब समझ लीजिए इसका वेट बराबर है पूरी बीम में, तो मैंने ऐसे रख दिया, तो अब क्या हो गया, अब ये जो पूरा लोड है ये डिस्ट्रीब्यूट हो गया पूरी की पूरी लेंथ में। तो ये समझ लीजिए किसी एक पॉइंट पे लगता है तो वो पॉइंट लोड है, लेकिन अगर लोड पूरी की पूरी लेंथ में बराबर डिस्ट्रीब्यूट होता है, मतलब ये बराबर ही समझ लो W पूरी लेंथ में W ही लग रहा है, तो ये यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है, क्योंकि समझ लीजिए डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर एंटायर, या डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर एंटायर जरूरी नहीं है पूरी लेंथ में लगे, कितने भी डिस्ट्रीब्यूट ओवर लेंथ में डिस्ट्रीब्यूट जो होता है उसे बोलते हैं आपका डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। तो ये समझ लीजिए आप, मान लीजिए L लेंथ है इस बीम का और ये डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है, इसका वैल्यू आपको देगा, मान लीजिए वो देता है W न्यूटन पर मीटर। याद रखिएगा जब जनरल लोड बता रहा है कोई पॉइंट लोड तो सिर्फ वैल्यू देगा W न्यूटन, लेकिन जब डिस्ट्रीब्यूटेड लोड बताएगा तो पर यूनिट लेंथ के हिसाब से जरूर बताएगा, मतलब W न्यूटन पर मीटर, ठीक है ना। तो पर मीटर का मतलब ही यही है कि वो लोड डिस्ट्रीब्यूट है पूरी लेंथ में, ठीक है। तो अब देखिए अब इतनी लेंथ में ये लोड डिस्ट्रीब्यूट है, तो इसको सॉल्व कैसे करना है, हमने क्या बोला था, किस पे लाना है, कंसंट्रेटेड पॉइंट लोड पे या मोमेंट पे। तो देखिए कोई भी यूडीएल कैसे सॉल्व होगा, बहुत इजी है ये देखना। समझ लीजिए जितनी लेंथ पे पहले यूडीएल लग रहा है, तो याद रखिएगा यहाँ पे दो चीज ध्यान रखनी है, एक लोड कहां लगेगा और दूसरा कितना लगेगा। कहां लगेगा तो याद रखो कि ये एक रेक्टेंगल की तरह है, रेक्टेंगल का सेंट्रॉइड कहां होता है, हाफ में। तो समझ लीजिए जितनी लेंथ में डिस्ट्रीब्यूट है उसके आधे में, तो मतलब मैं आधी लेंथ ले लेता हूं L/2 और L/2, L/2 और L/2, आधी लेंथ में ये लोड लगेगा। और कितना लगेगा, जितना इस रेक्टेंगल का एरिया होगा। एरिया क्या है, देखो लेंथ इंटू हाइट क्या है, W। भाई ये W हमेशा इसकी हाइट ही होगी, ये ध्यान रखिएगा। जो भी लोड 20 न्यूटन पर मीटर बोलता है तो 20 इसकी हाइट है, तो बस हाइट इंटू लेंथ, तो W इंटू L दैट इज दियर लोड। सिंपल, बस अब ये पॉइंट लोड में कन्वर्ट हो गया। नाउ यू कैन इजीली सॉल्व। देखो एक कैलकुलेशन करके दिखाता हूं मैं। मान लीजिए यार कि यूडीएल को हम ऐसे भी दिखाते हैं, ठीक है ना, इसका भी सिंबल का मतलब भी यूडीएल ही है। मान लीजिए मैं बोल रहा हूं यूडीएल लग रहा है मेरा 20 न्यूटन पर मीटर का, और लग रहा है यहां से 10 मीटर लेंथ में। सिंपल, तो अब देखो क्या करना है, इस बीम में कहां लगेगा, मैंने क्या बोला था, जितनी लेंथ में लग रहा है उसके आधे में, तो 10 मीटर का आधा 5 मीटर, 5 मीटर 5 मीटर, तो यहां लगेगा। कितना लगेगा, क्या बोला था, लेंथ इंटू हाइट, कितनी हाइट है, जो लोड है 20 इंटू 10, तो जितनी लेंथ में लग रहा है यूडीएल बस उसी को मल्टीप्लाई करना था। 20 इंटू 10 मतलब 200 न्यूटन। देखो ना न्यूटन पर मीटर है, जब लेंथ का मल्टीप्लाई होगा तो मीटर मीटर कट जाएगा, क्या बचेगा, न्यूटन। सिंपल, तो बहुत इजी है यूडीएल को सॉल्व करना, कुछ नहीं करना, इतनी चीज ध्यान रखनी है, यूडीएल कितनी लेंथ में लग रहा है उसके आधे में उसका लोड लगा दो, और यूडीएल की हाइट क्या है उसको उतनी लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो, वो उसके हो जाएगी। सिंपल, तो समझ लीजिए एरिया ऑफ रेक्टेंगल L इंटू W, तो WL कहां लगा, सेंट्रॉइड ऑफ द रेक्टेंगल, हाफ में। सिंपल, तो ये तो रहा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। अब एक दूसरा इसमें कैटेगरी आता है कि अगर ये बराबर डिस्ट्रीब्यूट ना हो, कंटिन्यूअसली वेरी करता हुआ हो, तो उसको बोलते हैं हम लोग, ये लास्ट कैटेगरी है इसका, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड। बस एक चीज ध्यान रखिएगा, यूनिफॉर्मली वेरिंग मतलब ये नहीं है कि कुछ भी वेरी कर रहा है, यूनिफॉर्म वेरी कर रहा है, मतलब अगर गिर रहा है लोड तो एक बराबर रेट से गिर रहा है। मतलब 40 है स्टार्टिंग में, 40 का अगर वो हो जाता है 35 हो जाता है, फिर तो 30 होएगा, फिर अगला वाला 25 होएगा, फिर 20 होएगा, 10, 5, 0, मतलब रेट बराबर होना चाहिए गिरने का भी। तो अगर किसी लेंथ में इस तरह से लोड डिस्ट्रीब्यूटेड है लेकिन वेरी कर रहा है,
समझ रहे ना, कुछ इस तरह से सिंबल दिखाया जाएगा वो इस तरह से, दैट इज कॉल्ड UVL, इसको UVL बोलते हैं। तो याद रखिए इसको सॉल्व करने का भी तरीका कोई अलग नहीं है, बिल्कुल वही है। मान लीजिए L लेंथ में ये UVL लग रहा है और इसका वैल्यू हमें दे रहा है W न्यूटन पर मीटर। देखो सेम वैसे ही, बस फर्क क्या है, फर्क क्या है, फर्क ये है कि इस बार W न्यूटन पर मीटर, वहां तो क्या था W ही पूरे में था, यहां W सिर्फ ये है, बाकी जो है वो इससे कुछ कम ही है। समझ रहे ना, यहां W सिर्फ और सिर्फ ये है, बाकी W से गिरता चला जा रहा है, धीरे धीरे जीरो हो जा रहा है। तो बस यही फर्क है UDL और UVL में। UDL में यही W पूरे में मेंटेन था तो आपने रेक्टेंगल माना था, अब यही गिरता चला जा रहा तो ये क्या हो गया, ट्राइंगल, सिंपल। तो आपने क्या बोला था मैंने, दो चीज, एक कहां लगेगा, दूसरा कितना लगेगा। कहां लगेगा तो देखो वहां रेक्टेंगल का सेंट्रोइड कहां था, हाफ में, तो हाफ में लगाया था। ट्राइंगल का सेंट्रोइड कहां होता है, हाइट वाली साइड के 1/3, हाइट वाली साइड के 1/3, 1/3 ऑफ दी हाइट, 1/3 ऑफ दी लेंथ। हाइट वाली साइड से लेंथ का 1/3 लेना है, तो हाइट वाली साइड कौन सी है, ये वाली साइड, तो यहां से लेंथ का 1/3 लेना है, मतलब L/3। तो दूसरा साइड क्या बचेगा, 2/3, 2/3 ऑफ द लेंथ। तो 1/3 ऑफ द लेंथ में ये लोड लगेगा, क्यों, क्योंकि ट्राइंगल का सेंट्रॉइड 1/3 पे ही होता है। अब कितना लगेगा, तो दैट इज द एरिया ऑफ द ट्राइंगल, सिंपल। कितना एरिया ऑफ द ट्राइंगल है, हाफ इंटू बेस कितना है, देखो कितनी लेंथ है L, इंटू हाइट कितना, मैंने क्या बोला, इस वाले का हाइट W रहेगा, बाकी सब हाइट उससे कुछ कम रहेगा तो W, देखो क्या आ गया, WL/2, सिंपल। आइए एक प्रॉब्लम भी करके देखिए सिंपल वाली। तो मान लीजिए मैं बोल रहा हूं 9 मीटर इसकी लेंथ है, ठीक है ना, और ये यहां पे मैंने कोई लोड लगाया जो वेरी कर रहा है 20 न्यूटन पर मीटर के हिसाब से, ये मैंने वेरिएशन बनाया। तो अब देखो अगर मैं आपसे पूछूं, बताइए, अब साथ साथ चलिए, कहां लगेगा भाई, क्या बोला, हाइट वाली साइड से लेंथ का 1/3, तो लेंथ का 1/3, 9 मीटर का 1/3 कर दूंगा तो कितना आएगा, 3 मीटर। तो यहां से 3 मीटर पे लगेगा लोड, तो बचा कितना, 2/3, मतलब 6 मीटर, ठीक है ना। यहां लगेगा आपका लोड, और कितना लगेगा, ट्राइंगल का एरिया, देखो ट्राइंगल का एरिया क्या है, हाफ इंटू बेस कितना है 9, इंटू हाइट कितनी है 20, कितना बचा ये 210, दैट इज 90 न्यूटन। तो 90 न्यूटन का लोड लगेगा 1/3 में, 1/3। आई होप आप लोग के डिस्ट्रीब्यूटेड लोड भी समझ में आ गया होगा। तो प्लीज कल हम लोग स्टार्ट करेंगे SFD BMD के बेसिक से, तो उसके लिए जरूरी था आपको नीचे वाला जो मैंने सर्कल करके दिया था, दैट इज टाइप्स ऑफ लोड एंड टाइप्स ऑफ सपोर्ट समझना। तो प्लीज दूसरे लेक्चर को भी ढंग से देखिएगा। कल मिलते हैं सेम इसी लेक्चर सीरीज को कंटिन्यू करते हुए, टाइप्स ऑफ लोड और टाइप्स ऑफ सपोर्ट समझने के बाद आगे हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो कैलकुलेशन स्टार्ट करने से पहले प्लीज एश्योर कर लीजिए कि आपको टाइप्स ऑफ लोड और टाइप्स ऑफ सपोर्ट क्लियर हो। आधी अधूरी चीज से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो गड़बड़ा जाएगा। थैंक यू वेरी मच क्लास।